भारत की सुरों की दुनिया में आज एक ऐसी आवाज खो चुकी है जिसने हर दौर, हर जनरेशन और हर दिल में अपनी जगह बनाई है। 92 वर्ष की उम्र में महान गायिका आशा भोसले ने दुनिया को अलविदा कह दिया, लेकिन उनकी आवाज आज भी जिंदा है और हर उस गीत में है जो खत्म नहीं होता है। नमस्कार, आगाज टाइम्स देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पलक शर्मा। जब भी भारतीय संगीत की बात होगी, आशा भोसले का नाम हमेशा सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा। 8 सितंबर 1933 को महाराष्ट्र के सांगली में जन्मी आशा जी महान गायक पंडित दीनानाथ मंगेशकर की बेटी थी। संगीत उन्हें विरासत में मिला, लेकिन उस विरासत को पहचान दिलाने के लिए उन्होंने जो संघर्ष किया वो किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं था। बहन लता मंगेशकर पहले से ही इंडस्ट्री में एक बड़ा नाम बन चुकी थी। ऐसे में आशा जी के लिए अपनी अलग पहचान बनाना आसान नहीं था, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। 1948 में फिल्म चुनरिया के लिए गाना गाया। उनका पहला गाना सावन आया उनकी शुरुआत में बना है और शुरुआत में ही बी ग्रेड फिल्मों के गाने मिले, लेकिन उन्होंने हर छोटे मोटे मौके को बड़े मुकाम तक बदला है। उनकी जिंदगी सिर्फ करियर तक सीमित नहीं रही, निजी जीवन भी उतार चढ़ाव से भरा रहा। महज 16 साल की उम्र में उन्होंने गणपत राव भोसले से शादी की, जो ज्यादा समय तक नहीं चली। बाद में उन्होंने मशहूर म्यूजिक डायरेक्टर आर.डी. बर्मन से शादी की, जिनके साथ उनकी जोड़ी ने इंडस्ट्री को अनगिनत सुपरहिट गाने दिए। अगर उनके करियर की बात करें तो यह किसी रिकॉर्ड से कम नहीं है। कहा जाता है कि आशा भोसले ने अपने करियर में 12,000 से ज्यादा गाने गाए हैं, जो कई भाषाओं में फैले हुए हैं। पिया तू अब तो आजा, दम मारो दम, चुरा लिया है तुमने, इन आंखों की मस्ती जैसे गीत आज भी हर दिल की धड़कन है। उनकी प्रतिभा को देश विदेश में सराहा गया है। उन्हें 7 बार फिल्म फेयर अवार्ड मिला है, 2 बार नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया और भारत सरकार ने उन्हें पद्म विभूषण से भी नवाजा है। यही नहीं, उन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में जगह मिली है। लेकिन आज वही आवाज जो हर दर्द को गीत में बदल देती थी, खुद खामोश हो गई है। खबरों के मुताबिक मल्टीपल ऑर्गन फेलियर के कारण उनका निधन हुआ है। आशा भोसले सिर्फ एक नाम नहीं थी, वो एक एहसास थी, एक दौर थी, एक ऐसी आवाज थी जो हर पीढ़ी को जोड़ती है। आज वो हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनके गीत, उनकी मुस्कान और उनकी यादें हमेशा जिंदा है। कुछ आवाजें कभी नहीं मरती और आशा भोसले की आवाज भी हमेशा हमारे दिलों में गूंजती रहेगी। वीडियो पसंद आया हो, जानकारी रोचक लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं थी आपके साथ पलक शर्मा। हमसे जुड़े रहने के लिए देखते रहें आगाज टाइम्स।